सारे नु सत श्री अकाल, वेलकम टू द व्लॉग्स। और इस व्लॉग के अंदर प्रणव की तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो जाती है। आओ देखते हैं। वाह कहाँ जाना है? किथे जाना? दस दे हुण। कहाँ जाना है बताओ? गोवा। कहाँ जाना है? ता दे। देख रहा है वो लट कर ना। कहाँ जाना है? कहाँ गोवा। जाना है? गोवा कहाँ जाऊंगा। जाना है? एक गोवा जाऊंगा। कहाँ जाना है? एक गोवा का मछुआरा है। कहाँ जाना है सोनी ने? कहाँ कहाँ जाना है? कहाँ जाएगा? हंसी। इसे छोड़ दो। कहाँ जाना है? खा ले इसके बाल सारे खा ले। डर जाता है। देखना डर डर देखो इसको। डर नहीं रहा, देख ही रहा हूँ नहीं इसे। ये देखो आप देखना। हम्म। ऊपर से देखो। ये देखो डर रहा है। नहीं डर रहा है, देखो ना डर रहा है। ले अब कहीं नहीं डर रहा। अब नहीं डर रहा। छेड़ रही है तो क्या डर। क्या दे कहाँ जाना है? गोवा। बाबू कहाँ जाना है? इसको छोड़ो बेटू, इसको छोड़ लग जाएगी। गोवा। कहाँ जाना है? हाँ जी। की कह रहे हो? तू की कह रही है? क्या दूं? यहाँ पे प्रणव ने वॉमिट कर दिया था, फिर हम इसको डॉक्टर के पास ले आए। जैसे कि आपने लास्ट ब्लॉग में भी देखा था, एंडिंग में रात की थी और वहाँ पे भी इसने वॉमिट कर दी थी। ये नेक्स्ट मॉर्निंग खेलते खेलते इसने फिर वॉमिट कर दी, फिर हम इसे डॉक्टर के पास ले आए थे। इस टाइम मैं बाहर खड़ा हूँ और ये लोग अंदर बैठे हैं। अभी इसकी नज़र नहीं गई, जैसी जाएगी भाई साहब बाहर आ जाएंगे। बस हो गया। ओए फिर डॉक्टर ने कहा कुछ नहीं है, एसिड बना हुआ है, तो इसे हम घर ले आए। और रात को फिर इसने जो दिखाया, ये देखो। इसे हम क्रूप कफ कहते हैं। ये बच्चों को बहुत कॉमन है। इसके अंदर जो विंड पाइप होता है ना, वो साइज़ में कम हो जाता है क्योंकि स्वेलिंग हो जाती है उसके चारों तरफ। और अगर सीवियर कंडीशन हो जाए तो वो बाईपास भी करना पड़ता है। आपने कई मूवीज़ में देखा होगा, वो जो गले में एक कट लगा के एक पाइप लगा देते हैं। तो डॉक्टर ने हमें वही बताया। हम इसे नेक्स्ट मॉर्निंग ले आए थे डॉक्टर के पास, तो डॉक्टर ने हमें बताया था कि अभी नॉर्मल है, अभी ज़्यादा नहीं है, बट ध्यान रखना होगा। एक ये कि इसको फीवर ना हो, नहीं तो निमोनिया हो सकता है। क्योंकि इन दिनों पेशेंट वो बता रहा था कि मेरे पास बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। और थोड़ी देर पहले पेशेंट ठीक था और 3-2.5 घंटे के अंदर मुझे उसे आईसीयू में शिफ्ट करना पड़ा। सेम ऐसी ही कंडीशन हो गई थी उसकी, और उसके लंग्स में पानी चला गया था। वो भी 3 या 2 महीने का ही बेबी था। बाकी प्रिकॉशंस हमने लिए, उसने दवाई मेडिसिन वगैरह दे दी, वो हम ले आए थे। और फिर इसे ज़्यादा फ़र्क जो है नेबुलाइजेशन से पड़ा। एज ए मेडिकल बैकग्राउंड मेरा है, और मैंने डॉक्टर से भी बात करी, उसे बताया कि मैं भी मेडिकल बैकग्राउंड से ही हूँ। और उसने भी कहा ठीक करा आपने कि आपने सेल्फ मेडिकेशन नहीं करी, आपने डॉक्टर को कंसल्ट किया, अच्छा करा। मैं आप सबको भी यही कहूँगा कि सेल्फ मेडिकेशन मत करो, एक बार डॉक्टर की
कंसल्टेशन लेनी दोनों ही ज़रूरी है। सीज़न है और ठंड भी चल रही है, इन्फेक्शन है, बच्चों में चल भी रहा है। आपको भी ध्यान रखना चाहिए जब आप कहीं बाहर जा रहे हो या आपके किसी रिलेटिव को या खुद को क्यों ना कफ कोल्ड हो रहा हो, प्लीज़ उससे बच्चे से दूर रहें। और हो सके नहीं रह पा रहे हैं तो आप मास्क वगैरह लगाएं, हैंड वॉश, जितना प्रिकॉशंस लेंगे उतना बच्चा सेफ रहेगा। बाकी से फ़र्क जो है सबसे ज़्यादा नेबुलाइजेशन से पड़ा था। ये देखो क्या हुआ? कुछ नहीं है, दाई है, ठीक हो जाएगा। हाँ अच्छा है, वेरी गुड। तो अच्छा बच्चा है, ये तो अच्छे से कर रहा है। तू मुंह पीछे रख। वो ले लेगा, ये इसीलिए ऐसे होता है। सारे में यहाँ हो ही नहीं मिला मम्मी के काटा करते हैं। ये तो अच्छा बच्चा है, सारी डॉक्टर बने। वेरी गुड शाबाश। आहा, रात के 11 बजे घंटियां बज रही हैं। पड़ोस ये भी मारने को आ जाएंगे। क्या कर रहे हो? जी साढ़े घर नहीं आना जमिया, अभी घंटियां बस थालियां खड़का रहे हैं। अब खत्म। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस व्लॉग। सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो। और ये सलाह ज़रूर दूंगा, प्लीज़ डॉक्टर की कंसल्टेशन ज़रूर लें, खुद डॉक्टर ना बने। मैं भी एक फार्मासिस्ट हूँ, बट बच्चे के केस में ये सेंसिटिविटी बहुत रहती है कि कुछ भी हो सकता है। प्लीज़ डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। थैंक यू, बाय बाय।